हेलो दोस्तों, हमारे पास गाड़ी आई है जो रात की गाड़ी जो चलती है, जो टैक्सी गाड़ी जो रात को चलती है, वो सर्दियों की वजह से बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं। जलान लाइट है, देखिए हमने एक अलग लाइट लगाई है। देखिए, ये देखिए, ये लाइट लगाई है अलग से, बहुत ही सस्ती है, बहुत ही किफ़ायती, जो रात को बहुत ही जो प्रॉब्लम आ रही है लोगों को दिखाई नहीं देता फॉग की वजह से, बहुत कंट्रोल करेगी। मात्र 400-500 में ये लाइट लग जाती है। देखिए, और गाड़ी में भी 100 बढ़ जाता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और ये लाइट लगवाएं जो आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम ना आए, आपको पूरा साफ दिखाई दे।